काम यांनी बिहार मध्ये केलेला विकास यावर विश्वास ठेवला आणि म्हणून त्यांचंही मी मनापासून अभिनंदन करतो आणि लाडक्या बहिणींचं अभिनंदन करतो कारण लाडक्या बहिणींनी तिथे मोठ्या प्रमाणावर मतदान केलं महाराष्ट्रामध्ये जसं लँडस्लाईड विक्री मिळाली लाडक्या बहिणींचं मतदान वाढलं आणि त्यामुळे लँडस्लाईड विक्ट्री महाराष्ट्रात मिळाली आणि तसंच लँडस्लाईड विक्ट्री बिहारमध्ये लाडक्या बहिणींच्यामुळे मिळाली मी लाडक्या बहिणींचे अभिनंदन करतो आणि बिहारच्या जनतेचं अभिनंदन करतो बिहारच्या जनतेने जंगलराज नाकारलं जंगलराज नाकारलं आणि विकासराज स्वीकारलं आणि म्हणून अशा प्रकारचं लँडस्लाईड विक्ट्री या ठिकाणी मिळालेली आहे राबवली बहिणी हा लाडक्या बहिणींनी तारलं म्हणजे एकदम लँडस्लाइड विजय मिळवून दिला समजलं की नाही आणि म्हणून पहिला घोषणा ते लोक द्यायचे की समोसे में जब तक रहेगा आलू तब तक रहेगा ला लालू कौन आता जब आता असल है जब तक रहेगा आलू तब तक रहेगा विकास का राज और विकास का राज चालू और यहाँ पर जो लाडली बहनों ने कमाल करके दिखाई है उनका भी मैं अभिनंदन करता हूँ ये विकास को ही उन्होंने महत्व दिया है समझ गए कि नहीं विकास का राज चालू रहेगा और लालू का राज जंगल राज लोगों ने नकार दिया है लाल जंग जब लालू राज था तब लोग छः बजे के बाद बाहर नहीं निकल सकते थे व्यापारी अपनी दुकानें बंद करते थे जब मैं गया था वहाँ पर बिहार में प्रचार के लिए तो लोग कहते थे वो तो ये आठ नौ बजे दस ग्यारह बजे तो छोड़ो लेकिन छः बजे के बाद कोई घूम नहीं सकता था ऐसा जंगल राज था दिन दयाड़े हत्या होती थी लूट होती थी बलात्कार होते थे यह सब बदल गया है और इसलिए नीतीश कुमार जी को मैं धन्यवाद दूंगा क्योंकि उन्होंने मोदी जी के सहयोग से डबल इंजन की सरकार वहाँ पर विकास को आगे बढ़ाएगी इसलिए डबल इंजन के सरकार पर लोगों ने भरोसा जताया है इसलिए मैं आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का अभिनंदन करता हूँ नीतीश कुमार जी का अभिनंदन करता हूँ उन्होंने जो विश्वास जताया है मोदी जी के नेतृत्व पे और नीतीश जी के नेतृत्व पे और इसमें हमारे गृह मंत्री अमित भाई इनकी भी चाणक्य नीति जो है वो तो भी काम कर गई है और जनता ने पूरी तरह हमारे लाडले बहनों ने भर भर के वोट दिया है भर भर के वोट दिया है जैसे महाराष्ट्र में लैंडस्लाइड विक्ट्री मिली वैसे ही बिहार में उसका यहाँ पर लैंडस्लाइड विक्ट्री देखने को मिली है इसलिए लोग जंगल राज नहीं चाहते हैं लोग विकास राज चाहते हैं लोग मंगल राज चाहते हैं और इसलिए आज यहाँ पर बिहार में जो पिछले कई सालों में जो काम किया है नीतीश कुमार जी ने और उसको सहयोग किया है आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसका ये परिपाक है ये जीत जो है ये बिहार की जनता की जीत है लाडली बहनों की जीत है मोदीजी के विश्वास की जीत आहे नितीश कुमार जी के काम की जीत मध्ये बिहारमध्ये बिहारमध्ये जर दुबार मतदार यादीची पुनर्रचना करण्यात आली सर्व दुबार या नावं काढण्यात आली आणि त्यानंतरचा हा विजय आहे म्हणजे पूर्णपणे ट्रान्सपरसी आली यामध्ये पारदर्शकता आली तरी सुद्धा हे विरोधक याच्यावर देखील टीका केल्याशिवाय राहणार नाहीत त्यांचं काम नेहमी टीका करण्याचं आहे आता जरी त्यांचे डोळे उघडले पाहिजे आता तरीके सुबुद्धि आली पाजे कारण महा जस महाराष्ट्र जनते ने जसा थम्पिंग मेजोरिटी दी तसी बिहार के जनते ने देखी थम्पिंग मेजोरिटी दी मैं बिहार में जाऊन बोलो हो तो कि बिहार के इलेक्शन में चुनाव में थम्पिंग मेजोरिटी मिलेगी वैसे ही थम्पिंग मेजोरिटी मिल गई है इसलिए मैं बिहार की जनता को धन्यवाद देता हूँ ऐसा बताया जा रहा कि है कि बिहार के मुख्यमंत्री भाजपा द्वारा तय किया देखिए ये तो प्रधानमंत्री तो तो मोदी जी ये हमारे एन के नेता है वो सब सही और सही वो निर्णय लेंगे ये अधिकार उनका है तो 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 लाडली बहनों का बहुत बड़ा योगदान रहा है लाडली बहनों ने वोटिंग परसेंटेज बढ़ा दिया है और इसलिए ये लैंडस्लाइड विक्ट्री यहाँ पर मिली है लाडली बहनों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद मैं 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 बिहार में गया था वहाँ मेरा बहुत बड़ा स्वागत भी हुआ और हमारे बिहार के एन के जीत के लिए मैं एक एन का घटक होने के नाते मैं गया था वो मेरी जिम्मेदारी थी मैंने वो निभाई और मैं इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी जी नीतीश कुमार जी और हमारी लाडली बहना ये सभी लोगों का अभिनंदन करता हूँ लोगों ने जंगल राज को दिया है। फिर एक बार कहूंगा विकास राज लोगों को चाहिए और जंगल राज नहीं चाहिए और इसलिए डबल इंजिन सरकार की जीत आहे काँग्रेसला बिहारमध्ये सुद्धा आहे काँग्रेसला भुईसपाट केलेला आहे काँग्रेसला विरोधी पक्ष नेता बनण्या इतकंही त्यांच्या इंडिया अलायन्सला लोकांनी बळ दिलं नाही यावरून पूर्णपणे देशभरामध्ये या ठिकाणी मोदीजींचं विकासाचं काम या ठिकाणी सुरू आहे त्यालाच पसंती विकासाला पसंती देशभरातली जनता देते